Air India breakfast meal, and I am going to review this veg cheese sandwich. और बहुत अच्छा टेस्ट है, बट इट्स सो चीज़ी, पर है बहुत अच्छा। और इसके साथ हमें पानी की बोतल है, और ये है कर्ड ऑफ मैंगो फ्लेवर। आई थिंक श्रीखंड अपने गुजराती या हिंदी में कहते हैं श्रीखंड। एयर इंडिया इम्प्रूव्स अ लॉट। वैसे मैं विस्तारा इंडिगो एंड स्पाइस जेट में तो बैठ चुका हूँ, एंड दिस इज़ माई आई थिंक 4th फ्लाइट जर्नी, और आज ही 5th भी होने वाली है, क्योंकि मेरी कनेक्टिंग फ्लाइट है फ्रॉम मुंबई टू चेन्नई। दैट विल बी माई 5th फ्लाइट।